अपने फ़ोन का रिंगटोन कैसे चेंज करें। तो अगर अपने फ़ोन का रिंगटोन आपको चेंज करना है तो आपको सबसे पहले सेटिंग्स में आ जाना। सेटिंग्स में आपको नीचे आ जाना है थीम्स पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आप थीम्स पे आ जाएंगे। यहाँ पे ढेर सारे थीम्स है। यहाँ पे नीचे में आप एक ऑप्शन देख सकते हैं माई अकाउंट पे, उस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आप एक ऑप्शन देख सकते हैं रिंगटोन्स, इस पर क्लिक करें। ये जितना भी रिंगटोन आपके मोबाइल में जो पहले से रहेगा सेव, वो आ जाएगा यहाँ पे। डिफ़ॉल्ट रिंगटोन आपका यहाँ पे लगा हुआ है। मान लीजिए दूसरा रिंगटोन सेट करना चाहते हैं तो उस पर अप्लाई पे क्लिक कर दें, वो अप्लाई हो जाएगा। और इसी के साथ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।